زندہ و جاودہ ہے پیغام کربلا کا، زندہ و جاودہ ہے پیغام کربلا کا، ہر دور کی زباں ہے، ہر دور کی زباں ہے پیغام کربلا کا۔ قال الله تبارك وتعالى في كتاب الحكيم والقرآن المجيد وما خلقت جن والإنس إلا ليعبدون، صلوات بيت محمد والب۔ اسداران محترم، ماہ محرم کی پانچ گزر گئی اور چھٹی کی شب، ہماری گفتگو کربلا سے ظہور تک پہنچنے کے زمرے میں اطاعت اور بندگی اور اپنے آپ کو سپردگی کے دائرے میں گھوم رہی ہے کہ جب تک انسان اپنے آپ کو تیار نہ کرے وہ اپنے آپ کو سپرد نہیں کر سکتا، اپنے آپ کو سرنڈر کرنے کے لیے دو چیزیں مہم ہیں، ایک وہ کہ جس کے آگے اپنے آپ کو سرنڈر کر رہا ہے، سبمیشن کر رہا ہے، اس کے آگے اپنے گھٹنوں کو ٹیک رہا ہے، اس کی معرفت ضروری ہے، اور دوسری اپنے اندر وہ صلاحیت پیدا کرنا کہ سامنے والا آپ کی سپردگی کو قبول کرے۔ یہ مہم ہے، ہر کوئی نہیں دے سکتا اپنے آپ کو۔ آپ دنیا کے معاملات میں دیکھ سکتے ہیں، بس آپ ایک چیز چاہتے ہیں کہ میں یہ پڑھنا چاہتا ہوں، میں یہ کرنا چاہتا ہوں، میں یہ عمل کرنا چاہتا ہوں، میں یہاں کام کرنا چاہتا ہوں، کیا کوئی آپ کو ایکسیپٹ کر لیتا ہے؟ نہیں کرتا۔ جب تک آپ کے اندر اس کام کو کرنے کی صلاحیت نہ ہو، کربلا صلاحیتیں مانگتی ہے اور یہ مجالس انہی صلاحیتوں کو پیدا کرنے کے لیے کہ ہم جو کھو گئے ہیں دنیا کے اندر ہم پلٹے، ہم واپس آئے۔ اب یہی تڑپ ہمیں روز اس فرش ادا پہ لاتی ہے اور یہی ایک انگیزہ، ایک چنگاری جو پھر عشق میں تبدیل ہو جاتی ہے، اور پھر جب انسان خود بھی جل جائے تو اسے اس میں لذت محسوس ہوتی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ جس کی خاطر جل رہا ہے وہ کبھی اس کو فنا نہیں ہونے دے گا، وہ اس کو ہمیشہ زندہ رکھتا ہے۔ یہی فلسفہ شہادت ہے۔ شہید مرتا نہیں ہے کبھی، قرآن کی آیات ہیں، آپ ماشاءاللہ سنتے رہتے ہیں، شہید کبھی مرتا نہیں ہے، شہید ہمیشہ زندہ رہتا ہے۔ یعنی اس لامحدود زندگی میں کہ جو محدود ہے بالکل، یعنی بہت چھوٹی زندگی ہے، بہت تھوڑی زندگی ہے، سب کچھ کم ہے، وسائل کم ہیں، انسان کی کاؤنٹنگ بھی کریں تو بھی سال کم ہیں، اس محدودیت کے اندر شہید اپنے آپ کو سپرد کرتا ہے اس خالق کے آگے جو اسے اس محدودیت سے نکال کر ہم فیا خالدون کی طرف لے کے جاتا ہے، یعنی لامحدود کی طرف، یعنی موت جو محدودیت کرتی اسے باہر نکال دیتا ہے۔ ختم زندہ، اصل تم مرے ہی نہیں، صرف بدن کی ظاہری قید تمہیں آزاد کر رہی ہے، اور ایک ایسی وادی میں بھیج دیتا ہے کہ جہاں سے سارے عالم وہ اپنے کنٹرول میں کر سکتا ہے۔ شہید آسان نہیں ہے، اور ہر شہید اپنے عمل اور اپنے سبمیشن کی وجہ سے مراتب اپنے بڑھاتا رہتا ہے، بڑھاتا رہتا ہے۔ حوض علمیہ کم کے مدرسہ دار الشفا میں دو طالب علم تھے، جنگ کا زمانہ تھا، دونوں جنگ پہ گئے، لیکن دونوں نے آپس میں عہد تھا، بلکہ تین دوست تھے، آپس میں عہد کیا تھا کہ جو مرے گا وہ اور جو بچ جائے گا وہ اس کو خواب میں آ کے اس کو حال بتائیں گے کہ وہاں کیا ہے۔
दो शहीद हो गए, एक नहीं हो सका, और जो नहीं हुआ उसके ख्वाब में आए, एक आया और उसे बताया कि भाई शहादत के बाद ये मकामात हैं, ये दर्जे हैं। तो कहा दूसरा कहाँ है? कहा वो उस आलम में भी बहुत ऊपर है। कहा कैसे? कहा कि वो अपनी जिंदगी में जो अमल करता था उसके असरात उसकी शहादत को और ऊपर ले गए हैं। यानी इंसान यानी अपनी जिंदगी कैसे गुजारे हैं? शहीद की यही खूबी होती है कि वो अपनी जिंदगी को ऐसे गुजारता है जो उसे शहादत की तरफ लेके जाती है। शहीद ऐसे नहीं होता अचानक से हो गया कुछ, नहीं, वो जीता ऐसे है, जिंदा ऐसे रहता है। वो क्या चीज है? वो किसके लिए परवरदिगार इतनी ज्यादा? ये तलब है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद। इमाम इरशाद फरमाते हैं, इमाम दुआए अरफा के अंदर, के परवरदिगार ये जो तलब है, ये जो मैं तुझे तलब करता हूं, ये तलब मेरे अंदर ईजाद कर। यानी मैं जो तुझे तलब करूं, मैं जो तुझे पुकारूं, ये इस पुकारने को मेरे अंदर ईजाद कर परवरदिगार। अगर ईजाद करेगा तो मैं पुकारूंगा। और जैसे मौलवी मसनवी के अंदर जो है वो कुछ अशार बयान करता है, उसके अंदर यही कहता है कि मुझे बुलाएगा खुदा तो मैं गिड़गिड़ाऊंगा, ये गिड़गिड़ाहट भी तू ही मुझे देगा, और ये तू जब मुझे देगा तो फिर मेरी आंखों से अश्क जारी होंगे और इन अश्कों को भी तू ही जारी करवाएगा। अब ये तलब करनी पड़ती है कि जब वो चाहे तो आपको एक ऐसी वादी में ले जाए कि आपकी आंखों से अश्क जारी हों। अब ये क्या है? उप शख्स आया कि मैं दुआ करता था और बहुत ज़्यादा दुआएं करता था, और दुआ तड़पना और गिरिया और जारी। मौलवी ने मसनवी में ऐसे की मिसाल पेश की है, बहुत गिरियादारी करता था लेकिन उसकी कोई दुआ जो हाजत थी वो पूरी नहीं होती थी, बहुत वक्त गुजर गया। हमारी ज़िंदगी में भी होता है कि मौलाना साहब ये पढ़ लिया, वो पढ़ लिया, 40 दिन ये पढ़ ली, ज़ियारत पढ़ ली, दुआएं पढ़ ली, ये पढ़ ली, दुआ कबूल नहीं हो रही है। वो भी ऐसी करता था, शैतान आया, कहे क्या कर रहे हो, हर वक्त दुआएं, हर वक्त मनाजात। कहा, कहा जब तुम्हारी दुआ पूरी नहीं होती तो छोड़ दो। इसने कहा आहिस्ता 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 छोड़ दो। अब एक बुजुर्ग पहुंचे, कहा कि ये दुआएं तुमने क्यों छोड़ दी? कहा दुआ पूरी नहीं होती थी। कहा ये जो दुआ मांगते थे, गिरिया करते थे, यही तो दुआ थी, यही तो खुदा तुम्हें दे रहा था, खुदा यही तो चाहता था कि तुम गिरिए करो, तुम रो। अगर जिसे तुम समझते हो अपने लिए कि पूरा हो जाए, वो तुम्हें क्या पता कि खुदा तुम्हें देना क्या चाहता है। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। वो हम तो मादे को समझते हैं ना कि खूब ये चीज पूरी हो जाए, ये मिल जाए, वो मिल जाए, तो अपना मादा कहाँ उस कैफियत को पूरा करेगा जो खुदा आपको बार बार बुला बुला के। कितना कीमती आंसू है जो खुदा की बारगाह में आंखों से निकलता हो। खुदा भी कहता है कि मुझे चंद कतरों में, जो खुदा को पसंद है ना कतरे, ये कतरा जो खुदा की मोहब्बत में तन्हाई में रात को आंख से निकलता है, खुदा को पसंद है। खुब हम अपनी जिंदगी में देखें, ये खजाना कहाँ है मेरी जिंदगी में, कहाँ है मेरी जिंदगी में गिरिया? मैं समझता हूँ कि ये पूरा हो जाए, वो पूरा हो जाए, तो फिर कौन आएगा? वो तो बुलाता ऐसे है। हदीस कुदसी नहीं है, हदीस कुदसी में परवरदिगार इरशाद फरमाता है कि जो मैं चाहता हूँ
तुम वही करो जो मेरी चाहत है, वही तुम्हारी चाहत हो। अगर तुमने वो नहीं किया जो मेरी चाहत है, तो फिर तुम पूरी दुनिया में मारे मारे फिरते रहो, मैं वो नहीं दूंगा जो तुम्हारी चाहत है। और तुम मेरी चाहत को पूरी करो, वो पूरा करो। बल्कि खुदा को जरूरत है, खुदा को हमारी जरूरत है, खुदा को, क्योंकि हम उसे मांगे तो वो खालिक है। नहीं, वो खालिक है, वो बगैर किसी मखलूक की खिलकत से पहले भी मालिक है। फिर क्यों हमें कहता है कि दुआ, इबादत, सजदे, तड़प, क्यों? हमें जरूरत है, हम उसके, मैं नहीं कह रहा, रसूल खुदा हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मोहम्मद वाले रसूल खुदा, रसूल खुदा जब रात को खाक में अपने रुखसार को रख के खुदा की बारगाह में दुआएं कर रहे हैं, तो रसूल की अजवाज उम्मातुल मोमिनीन, उम्मात रसूल खुदा, क्या कहती हैं रसूल खुदा की अजवाज, क्या कहती हैं कि आपको क्या जरूरत है? आप तो रसूल खुदा हैं, आप तो उस्वाए हसना हैं, आप एहसन खिलकत हैं, सब कुछ तो आप हैं, आपको क्या जरूरत है खुदा की बारगाह में गिड़गिड़ाने की? है सवाल तो है, तो पर रसूल खुदा क्या फरमाते हैं, क्या मैं खुदा का शुक्रगुजार बंदा ना रहूं? बंदा रहूं, इसलिए परवरदिगार कुरान में कह रहा है इस तरह बे अब्देही, मैं अपने बंदे को मेराज पे लेके गया। रसूल नहीं कहा, नबी नहीं कहा, बंदा। यानी अगर तुम भी बंदगी की मनाजिलों की तरफ बढ़ो तो मैं तुम्हें भी मेराज पे ले जाऊंगा, मगर उस वादी में आओ, उस वादी में जहां सरेंडर है, मैं सरेंडर करना है। फिर ये नहीं कि थोड़ा सा अल्लाह की मर्जी, थोड़ी अपनी मर्जी, नहीं। फिर इश्क है, फिर इश्क है तो फिर सब जगह वही है, हर जगह वही नजर आना चाहिए। अब यही अगर होगा तो फिर हुज्जत खुदा समझ में आएगा। अल्लाह की तरफ जाने का मकसद क्या है? मेरे हादी को समझो, और बगैर इसके वैसे भी नहीं जा सकते। बाबुल्लाह दरवाजा यही है अल्लाह तक पहुंचने का। अब यहां पर पूरा अपने आप को देना है, दे दे। अब आप चाहे जिंदगी के किसी हिस्से में, यही आपकी तरबियत है, इसी को आपको तरबियत करना है, यही आपने देना है। अगर आप ये देना शुरू कर दिया, देखें रिवायात कितने खूबसूरत हैं कि शख्स आया इमाम बाकर अलैहिस्सलाम की खिदमत, इमाम खिदमत में आया, कहा मौला आप के चाहने वाला, आपका चाहने वाला फासिक हो सकता है, यानी गलत काम करता हो? इमाम ने कहा उसका अमल फासिक हो सकता है, उसका वजूद फासिक नहीं हो सकता। कहा क्यों? कहा वो वजूद हमारी मोहब्बत से लबरेज है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद, जिसके वजूद में हमारी मोहब्बत हो वो फासिक नहीं हो सकता, उसका अमल हो सकता है, उसको फासिकुल अमल कहो, उसको खुद को ना कहो। क्यों? इसलिए तो क्या, आने दो सबको, जो मोहब्बत में आ रहा है उसको आने दो। ये दरवाजा हमारा नहीं है, ये दरवाजा बाबुल्लाह है, ये अल्लाह की तरफ जाने का दरवाजा है। वो बहुत बड़ा जो इटालियन था, फीट का मालिक का बेटा, जिसको मार दिया गया, वो जब इस्लाम की तरफ कन्वर्ट हुआ, और इस्लाम से पहले उसको, तो वो उसी तरफ जो है वो एक मस्जिद के पास से गुजरा, और वो चाहता था कि किसी से बात करे, किसी सीखे उसके अंदर ये अंगीदा, तो देखा मस्जिद बंद थी,
मस्जिद तो बंद है, किसी मिलना था वो जमाने में जो आलम दीन थे वहाँ पे गए हुए थे तबलीग के लिए, तो दरा तो उसने कहा कि ये कैसा अल्लाह का घर है जो बंद है? अल्लाह का घर तो कभी भी बंद नहीं होता। तो उस आलम दीन को बोला तो उन्होंने बहरहाल उसको बुलाया और कहते हैं कि वो मुसलमान हो चुका था लेकिन क्योंकि बहुत बड़ी कंपनी थी जो आज भी चल रही है, वो हो जाता तो फिर एक तहलका मच जाता, तो उसको उन्होंने वहीं शहीद कर दिया। खूब इस्लाम कीमत मांगता है, कीमत तो आपको देनी पड़ती है जने मत। अब ये दरवाज़ा खुले रखे, ना कहें किसी को तुम्हारा अमल अच्छा नहीं है, तुम्हारा अमल यूँ है, तुम्हारा अमल ये, जैसा भी आने दें, मौला की मजलिस में आ रहा है, मौला जाने और वो जाने, तुम्हें क्या पता आने वाला आए और जब पलट के जाए तो वो हुर के रास्ते पर चल रहा हो। वो क्यों? क्योंकि उसके अंदर मोहब्बत है, कोई मोहब्बत बहुत कीमती है। इसलिए एक शख्स मुश्किलात में, हमारी जिंदगी में मुश्किलात हैं, परेशानियां हैं, तंगदस्ती है, दुनिया है, दुनिया है यही। शख्स आया मौला की खिदमत में, चढ़े मांगी खिदमत में आया, मौला जिंदगी में बहुत परेशानी है, तंगदस्ती है, मुश्किलात हैं। इमाम ने बोला क्यों, क्या हुआ? कहा मतलब पैसे नहीं है, ये नहीं है, सारी मुश्किलात हैं। कहा तुम तो दुनिया के अमीर तरीन आदमी हो। कहा मौला मैं आपसे कह, मेरे पास कुछ नहीं है, आप कह रहे हैं अमीर आदमी हो। कहा मगर तुम्हारे पास हमारी मोहब्बत नहीं है। कहाँ है? क्या हमारी मोहब्बत का दुनिया के खजानों से सौदा करोगे? कहा नहीं मौला। तो कहा तुमसे अमीर आदमी कोई नहीं है। अब ये जो मोहब्बत है इसे लबरेज होना चाहिए ना, इसे छलकना चाहिए, ये नजर आए। कैसे नजर आएगी? दुनिया का कोई स्कैनर है? नहीं, अमल, किरदार, गुफ्तार, जबान खुले तो पता चले मौला का आशिक है। निगाह कहाँ उठनी है, कहाँ झुकनी है, क्यों? मौला का आशिक है। खूब ऐसे ही होना चाहिए। खूब इमाम की तरफ जब आप बढ़ेंगे तो यही होगा ना कि इमाम का चाहने वाला है। इमाम की खिदमत में आकर एक शख्स इमाम से यही कहते हैं कि मतलब हमारे हमारे अमाल इमाम तक पहुंचते हैं। खूब इमाम तक हमारे अमाल पहुंचते हैं। अब ये अमाल कैसे पहुंचते हैं? खूब ये सारे फजाइल, बहरहाल आपके अजाने आली, आप सारी बातें जानते हैं माशाल्लाह, लेकिन बहरहाल आजकल के दौर के अंदर ये अमाल कैसे जाते हैं? रसूल खुदा तक जाते थे, कुरान की आयत है, सूरह तौबा की आयत है, सूरह तौबा की आयत उसके अंदर है, परवरदिगार कह रहा है या रसूल कह दो अमल करो। अल्लाह रसूल मोमिनीन की जमात देख रहे हैं, देख रहे हैं, वो अमल देख रहे हैं। अब ये अमल कैसे जाते हैं? फाइल जाती है, खत जाता है, लिखा हुआ जाता है, कैसे जाता है? इतने सारे पेपर जाते हैं, क्या है, कैसे जा रहे हैं? तो शायद पहले ज़माने में समझाना मुश्किल हो, आज के ज़माने में समझाना आसान है। छोटे से एसडी कार्ड में कितना डाटा चला जाता है, वो ना भी हो डाटा, 5G कनेक्शन लगा हुआ हो, फाइबर ऑप्टिक लगा हुआ हो, कितना डाटा सेकंड में चला जाता है। और ये क्या है? इसे हमने बनाया है, ये हमने बनाया है। और वो जो इलाही निज़ाम हो उसमें सारा डाटा कैसे जाता होगा? उसमें सिर्फ अमल नहीं जाता, उसमें नियतें भी जा रही होती हैं। ये सिस्टम उन्हीं के पास है, बस किसी के पास नहीं हो, ये किसी के पास नहीं है सिस्टम कि जो नियतों को भी स्कैन कर रहा है। अब जाहिर में तो इंसान अच्छा है, अच्छे काम कर रहा है, हमें क्या पता नियत क्या है, वो जानते हैं, वो नियत से वाकिफ है इसकी। ये उनके पास, जब इतना कुछ उनके पास इख्तियार है, जब ये सारी चीजें देख रहे हैं, शख्स है वो सबान, उसका नाम जालिबन है, इमाम रजा अलैहिस्सलाम की खिदमत में, अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद, इमाम की खिदमत में आता है कि मौला मेरे लिए दुआ, हमारी मेरे घर के लिए दुआ करें। इमाम फरमाते हैं क्या तुम क्या समझते हो मैं तुम्हारे लिए दुआ नहीं करता? तुम्हारे अमाल हम तक पहुंचते हैं,
हम तुम्हारे लिए दुआ करते हैं, अब कितनी खुशकिस्मती है हमारे लिए। दसवें इमाम से किसी ने कहा कि मौला हम तो बहुत दूर रहते हैं, अभी आपके पास आए हैं, हम दूसरे शहरों में, दूसरे मुल्क में रहते हैं, दूसरी जगहों पर रहते हैं, अब अगर हमें आपसे कुछ कहना हो तो हम कैसे कहें आपको, अब मुमकिन नहीं है कि हमारे वक्त आपके सामने हो। तो इमाम क्या फरमाते हैं, तुम कहीं पे भी हो अपने लबों को सिर्फ हिलाया करो, हम तुम्हारी आवाज को सुन लेंगे। खूब ये जो अमल है ये तो उन्होंने अपने मानने वालों से, गुलामों से करवा लिया। आयतुल्लाह कोचानी जो है वो अपनी किताब में बयान करते हैं, जो आयतुल्लाह गाजी के रिजवानुल्लाह ताला अलैह के शागिर्दों में से खास वसी भी उनके वही थे, वो बयान करते हैं आयतुल्लाह उज़्मा बेहजत रिजवानुल्लाह ताला अलैह से, क्या बयान करते हैं कि बहुत अरसे के बाद आयतुल्लाह उज़्मा बेहजत से मुलाकात हुई और उनसे कहा कि वो जो आपने मुझे बहुत अरसे पहले बताया था, क्योंकि नजफ में 7 वक्त गुजरा है उनका, कहा वो जो आपने मुझे बताया था कि आपको इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने 28 तोहफे दिए हैं, क्या वो तोहफे अभी तक आपके पास हैं? कहा बिल्कुल वो तोहफे मेरे पास हैं। तो उनमें से 2 तोहफों का उन्होंने जिक्र किया था कि जो मैं पहले शायद मजलिस में कई दफ़ा कह चुका हूँ। 2 तोहफे क्या थे, एक जैसा उनको सामने से नज़र आता था, उनको बाकी तरफ से भी सैसी नज़र आता था, वो भी तोहफा दिया उन्होंने, और दूसरा दुनिया में किसी की भी आवाज़ सुन सकते थे। ये इतना ज़माना गुजरने के बाद इमाम के हरम में नमाजें पढ़ के ये तोहफे मिल गए, इमाम ने ऐसी दे दी। हालांकि हालांकि इन चीज़ों को वो कहते नहीं थे कि हमारा हदफ मकसद ये नहीं है, हमारा असल हदफ खुदा की बंदगी है, इमाम की अतात है, लेकिन ये उनको ऐसी दे दी है। इनके पास थे आयतुल्लाह बाउदीनी रिजवानुल्लाह ताला अलैह के बारे में कहते हैं कि एक शख्स जंग से आ रहा था, कुम में ट्रेन रस्ते में रुक गई, उसने सोचा चले मैं हरम की ज्यारत कर लूँ और इनके घर भी चला जाऊँ। जैसे ही दरवाजे में पहुँचा इन्होंने दरवाज़ा खुद ही खोल दिया, कहा आओ बैठो, मैंने तुम्हारे लिए चाय गर्म करके रखी हुई थी। कैसे मोमिनीन की एक जमात देख रही है। तो लोग ऐसे हैं जाने मोहतरम, जवान ऐसे हैं, लोग कहते हैं आप उरफा को उलमा का बातें करते हैं, हम जवान हम लोग क्या करें, ऐसे जवान हैं जाने मोहतरम, जो जवान अपने आप को पाक रखते हैं। ये उन्हीं जवानों की वजह से दुनिया चल रही है, वो नमाज शब भी पढ़ते हैं, तहज्जुद में गिरिए भी करते हैं और दिन में अपनी जिम्मेदारी को अदा करते हैं। आज के दौर में सबमिशन जो है वो ये नहीं कि आप अपनी जान दे दें खाली, नहीं, जो तुम्हारी ड्यूटी है उसे अंजाम दो। तुम्हारी ड्यूटी क्या है, अभी ढूंढो, तलब करो, उससे मांगो। एक शख्स एक आम आदमी के दरवाजे पे 10 दफा खटखटाए तो वो कुछ दे ही देता है, तो खालिक के दरवाजे पे तुम खटखटाओगे तुम्हें कुछ नहीं मिलने वाला क्या? मांगो, परवरदिगार मुझे नौकरी दे, किसकी, अपनी हुज्जत की, दे नौकरी, क्यों नहीं देगा आपको, क्यों नहीं देगा वो आपको। हमारे एक दोस्त थे बहुत अर से पहले, जब हमें खुदा ने तौफीक दी तो कहता आप ही अपने आप कहते रहते हैं मुझे अल्लाह ने इंतखाब कर लिया है, मुझे अल्लाह ने चुन लिया है। कैसे आप कहते हैं अल्लाह ने आपको चुन लिया है, क्या आपके पास गारंटी है ऐसी? मैंने कहा अगर नहीं भी चुना तो इतना बोलने से एक दिन चुन ही लेगा। इंसान से थोड़ी मांग रहा हूं, खालिक से मांग रहा हूं यार। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद। बस इस कैफियत को इजाद तो करना पड़ता है जाने मोहतरम, खूब ये स्टेप तो करने पड़ेंगे और सिस्टमैटिकली अपनी जिंदगी को डिवाइड करना पड़ेगा। अगर एक स्टूडेंट अपनी क्लास में भी टॉप करना चाहता है उसे मेहनत की जरूरत है, अगर वो यूनिवर्सिटी में टॉप करना चाहता है उसे और मेहनत की जरूरत है, अगर वो अपने पूरे शहर में टॉप करना चाहता है उसे और मेहनत की जरूरत है, अगर वो अपने मुल्क में टॉप करना चाहता है उसे और ज्यादा प्लानिंग की जरूरत है,
और अगर वो चाहता है कि दुनिया की यूनिवर्सिटी में कंपीट करे तो फिर से और मेहनत की जरूरत है। मेहनत कौन करेगा? खुद करेगा, प्लानिंग करेगा, अपने सब्जेक्ट की किताबें, एक्स्ट्रा किताबें पढ़ेगा, थीसिस पढ़ेगा, लिटरेचर पढ़ेगा, जितने लोगों ने काम किया होगा रिसर्च पढ़ेगा, डॉक्यूमेंट्रीज देखे, कुछ करेगा। जितना स्पैन बढ़ता चला जाएगा उसका अहाता बढ़ता चला जाएगा, उसका इख्तियार बढ़ता चला जाएगा, उसकी निगाह बुलंद होगी। जिसकी निगाह ही सिर्फ सामने देखती हो वो कहाँ जाएगा? वो तो यही देखेगा सामने से कुछ गुजरा। लेकिन जो अपने आप को बुलंद कर लेगा, उसे उस ट्रेन के डब्बों की तरह जो सामने से सिर्फ एक नज़र आता है और ऊपर से पूरी ट्रेन नज़र आती है, यानी गोया यानी फ्यूचर भी देख रहा है, पास्ट भी देख रहा है, प्रेजेंट भी देख रहा है, बुलंद करना पड़ेगा आपको। इस बुलंदी के लिए कोई रास्ता नहीं, सिर्फ सजदा है। तुम जितना सजदा करोगे खुदा तुम्हें उतना बुलंद करेगा। यही तो आपको समझ में आया इबादत। लोग परेशान होते थे मौला मुत्तकियान की इबादत से, ये कैसी इबादत, एक शख्स खुदा की बारगाह में तड़प रहा है। आप मनाजात देखें मौला कायनात की, आप दुआएं देखें इमाम ने जो तालीम फरमाई है, जितना, क्योंकि मारिफत बढ़ती चली जाती है उतना अमल जो है वो कमाल की, और जो खुद इंसान कामिल हो उसका अमल कैसा होगा, और जो इस तरह खालिक को पहचानता हो कि जब मौला से कहा गया कि यकीन की मंजिल क्या है, कहा अगर गैब के सारे पर्दे भी हट जाएं तो भी मेरे यकीन में फर्क आने वाला नहीं है। अगर गैब उनके लिए है क्या, खुद जब इमाम की खिदमत में इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम की खिदमत, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद, इमाम की खिदमत में अर्ज किया कि मौला किस तरह आप सारी चीजों को देखते हैं, सब कैसे हैं आपके पास, कहा जैसे खाने का एक बर्तन तुम्हारे सामने हो तो तुम्हारा पूरा अहाता होता है, कंट्रोल होता है उसके ऊपर, कहीं से भी खाओ। कहा पूरी कायनात हमारे सामने बिल्कुल ऐसे ही है। खूब इमाम इसे कहते हैं, इमाम ये है अज़ीज़ाने मोहतरम। जब आप इमाम को, अपने आप को इमाम के आगे सबमिट करेंगे तो फिर इमाम आपको ले जाएंगे जहां आपको लेके जाना है। लेकिन बढ़ना पड़ेगा। कुरान सूरह निसा के अंदर 70 के बाद की जो कुछ आयात हैं उसके अंदर कुरान हमें इसी तरफ मुतवज्जे करा रहा है। किस तरफ? सबीलिल्लाह, यानी जो कत्ल हो गए अल्लाह के रास्ते पर। और एक और सामने कौन है? कत्ल हुए ताहूत के रास्ते पर। दोनों दोनों बताए जा रहे हैं, दोनों की गुफ्तगू चल रही है। अब जो अल्लाह की राह में कत्ल हो रहा है वो कौन है? वो जाहिर है वो आखरत की तरफ मुतवज्जे है। और खुदा कुरान की आयत में इशारे कर रहा है कि मताउ दुनिया, इन दुनिया की जो जिंदगी है ये कलील है। खूब रिवायत में आता है कि दुनिया सूक है, यानी बाजार है, दुनिया बाजार है। इस बाजार में क्या होता है? बाजार में मार्केट में क्या होता है? कुछ लोगों को फायदा होता है, कुछ लोगों को नुकसान होता है। दुनिया भी ऐसी है, दुनिया में कुछ लोग फायदा उठाते हैं और कुछ लोग नुकसान उठाते हैं। कुरान कह रहा है मताउ दुनिया कलील, दुनिया की जिंदगी, दुनिया की आसाइशें बहुत थोड़ी हैं। तुम क्या सौदा कर रहे हो अपना यहां पर? किस चीज से सौदा कर रहे हो अपने आप को? किस चीज से अपने आप को बेच रहे हो? किस चीज के लिए अपनी जिंदगी खर्च कर रहे हो? आओ सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते की तरफ आओ। क्या मिलेगा? आखरत मिलने वाली है तुम्हें। अब ये लोग थे कि जब सारे अंबियाओं के वाकयात हैं, अंबियाओं की जिंदगी है, लेकिन कहा जाता है कि जब इनको हुक्म दिया गया जहाद का, लड़ने का, तो इन्होंने कहा परवरदिगार अभी तो हम तैयार ही नहीं है, अगर हमें थोड़ी फुर्सत दे दे, कुछ मोहलत दे देता तो हम तैयार हैं।
روایات کہتی ہیں کہ یہ جو آیت ہے آیت نمبر 74 ہے 75 ہے غالباً, یہ روایت جو ہے وہ امام حسن مجتبی علیہ الصلوۃ والسلام محمد, یہ امام کے دور کے لیے, یہ امام کے دور میں آپ نے پتا کہ لوگوں نے کیا کیا امام کے ساتھ, امام کو تنہا چھوڑ دیا, امام کو تنہا چھوڑ دیا, امام کو ان امام کے خیمے میں امام کے مصلے کو کھینچ لیا گیا, بہت غربت بہت تنہائی اور امام کا ساتھ نہیں دیا. یہی جو لوگ جنہوں نے ساتھ نہیں دیا جو باتیں کرتے تھے, یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے سید الشہداء کی بات پر لبیک نہیں کیا, یہ وہی لوگ ہیں. کیا ہے یہ؟ دنیا کی خاطر آخرت کا سودا کر رہے ہیں, آخرت بیچ رہے ہیں, جبکہ خدا کہہ رہا ہے کہ دنیا بیچو اپنی آخرت کی خاطر. اب یہ اجل موت ہے, موت نہ آنا ہے, جلدی آئے گی, لیکن ہم کیوں اپنی تھوڑی سی زندگی کو, تھوڑی سی زندگی آپ کے سامنے, ویسی پینڈیمک میں جو نئی بھی مر رہا تھا وہ بھی مرنا شروع ہو گیا ہے, ویسی پتہ ہی نہیں چل رہا, بندہ نہیں ویسے مر رہا ہے, کیا مر رہا ہے, کتنا بندہ کرونا سے مر رہا ہے, کتنا خوف ہے کرونا سے مر رہا ہے, خوف زیادہ کھا گیا آدمی کو, وائرس اتنا ڈیڈلی ہے اپنی جگہ پہ لیکن اتنا نہیں جتنا خوف ہے انسان کو. آپ اکیلے کمرے میں بند کوارنٹائن, آدمی کو میری سانس رک جائے گی, میرے سانس, کئی ایسے رپورٹس ہیں کہ صحیح آدمی مر گیا. کیوں؟ اس پریشر میں اکیلا سانس رک رہی ہے, سانس ہے. اور آپ یقین کریں کئی لوگوں کو کرونا ہوا, میں سمجھتا ہوں کہ مجھے بھی ہوا, لوگ تو پوسٹیں چلا دیتے ہیں, میں ایک دفعہ ویسے ہی بیمار ہوا, لوگوں نے مولانا کو کرونا ہو گیا. خیر لوگوں کی محبت ہے, لوگ چلا دیتے ہیں تو صحت کی دعا کے لیے اچھی بات ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ شاید میں ایک آدھ دفعہ بیمار ہوا, البتہ ٹیسٹ ویسٹ ڈاکٹر نے نہیں آیا, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ شاید مجھے بھی کرونا ہوا. اب جو بھی آثار تھے, سمٹم تھے, وہی تھے, لیکن اگر مجھے پتہ ہوتا کہ کرونا ہے تو شاید مجھے خوف زیادہ ہوتا. اچھا خوف کیا ہوتا؟ میرے بچے بھی مجھ سے دور ہو جاتے, میرے گھر والے بھی مجھے دور ہو جاتے, ایک ڈپریشن ویسی پیدا ہو گئی, پھر میں خامخواہ بھی بولتا میری سانس رک رہی ہے, یہ نیچرل ہے, گلا بند ہو رہا ہے, ہوا سب کچھ, یہ سب ہوا, لیکن کیونکہ میں نے اپنے آپ کو یقین ہونے ہی نہیں دیا کہ مجھے وائرس ہوا ہے تو میں ریکور کر گیا. لیکن اگر ایک آدمی کو یہ ہو جائے, آواز نہیں نکل رہی, کچھ نہیں ہو رہی, تو بس پھر انا للہ وانا الیہ راجعون ہے. کیوں؟ کیونکہ خوف ہے, خوف کو تاری ہو جائے آپ کو, دنیا آپ کی ختم ہو رہی ہے, سب ختم ہو جائے گا, جو بنایا ہے, محل بنائے, پلاٹ بنائے, بینک اسٹیٹمنٹ بنائی, سب بنائی, کہاں جائے گا؟ خوف ہے نا, سب سے پہلے آدمی کو یہی خوف ہوتا ہے. لیکن اگر آدمی تیار ہو اور پہلے ہی اپنی زندگی کے سودے کر رہا ہو آخرت کے لیے, تو وہ تو انتظار کرے گا کہ کب وقت آئے. الدنیا سجن مومن, دنیا مومن کے لیے زندان ہے, قید خانہ ہے. مومن پرواز کرنا چاہتا ہے, دنیا سے اڑنا چاہتا ہے. کیوں؟ کیونکہ اس عالم میں پھر بھی طاغوت ہے, استکبار ہے, حسد ہے, کینہ ہے, یہ سب اسی دنیا کے اندر ہے. لیکن جیسے ہی پرواز کرے گا اس عالم میں, اس عالم میں یہ کچھ بھی نہیں ہے, وہ صاف. یہی تو وجہ ہے کہ جب انسان کربلا کی طرف قدم بڑھاتا ہے تو کیا کہتا ہے؟ بہشت کا ٹکڑا ہے. کیوں ٹکڑا ہے؟ کیونکہ جب وہاں پہنچتا ہے تو اپنے نفس کی خواہشات پہ قدم رکھتا ہوا کربلا کی وادی میں داخل ہوتا ہے. اب جب وہاں آتا ہے تو وہاں یہ نہیں کینہ ہے, بزرگ ہے, میں بڑا ہوں, میں چھوٹا ہوں, میں سردار ہوں, میں نوکر ہوں, نہیں, وہاں صرف اور صرف ارباب سید الشہداء ہے. یہ وادی میں جو آتا ہے, یہ کیفیت کہاں ہے؟ یہ صرف جنت میں ہے, صرف جنت میں. یہاں ایک دوسرے کا خیال رکھتا ہے, یہاں آپ رک جائیں, کسی کے پاؤں دبائیں آپ رستے میں, گھر میں نہیں دباتا آدمی, ماں باپ کے قدم نہیں دباتا پاؤں, یہ والد تھک کے آیا ہے, چلو میں کچھ جنت لے لوں ماں کے قدموں کے تلے. بچے بھی آج کل بہت تیز ہیں, سوال کرتے ہیں یہ ماں کے قدموں میں جنت کیوں ہے, باپ کی کیوں نہیں ہے؟ وہ بچے کوشچن تو کرتے ہیں, اب سمجھانا پڑتا ہے ان کو. اب آپ دبائیں, یہاں نہیں دبائیں گے,
वहाँ आप रास्ते में आप देखें जानते नहीं है कौन से मुल्क का है, कौन से रंग का है, ज़ाहिर इमाम हुसैन बैठा हुआ है, कदम दबाना शुरू कर देते हैं आप। क्यों? मोड चेंज हो गया, किसी और मोड में आ गया है। स्टेटस दुनिया का नहीं है, सिर्फ जव्वार हुसैन है, एक ही स्टेटस है सबका। सारे स्टेटस चेंज हो जाते हैं वहां जाके, सिर्फ एक ही है। उजहर है इस एक स्टेटस में कोई बड़ा कोई छोटा, कोई अमीर कोई गरीब, कुछ नहीं है, सिर्फ एक ही है, एक ही मोड है बस। इसी को ईजाद करना है हर जगह। जब आप हर जगह इसको ईजाद करेंगे तो आएगा वो यूसुफ ज़हरा, तब आएगा, क्योंकि उसे एक ही स्टेटस चाहिए सबका। वो इसलिए इंतजार के पर्दे में है, वो इसलिए गीबत में। क्यों? क्योंकि हम यहां अच्छे हैं, सब यहां से बाहर जाएंगे सब तब्दील हो जाते हैं, मेरे समेत, आपको मैं क्यों कहूं। मुझे वॉलंटियर ने, स्काउट वालों ने गुजारिश भी की है कि आप बहरहाल इसको मोमिनीन से कहें कि बहुत मोहब्बत और शुक्रिया के साथ के बहुत मुनज्जम तरीके से आते हैं और बैठते हैं, मजलिस सुनते हैं। यकीनन अजर जो है वो सैयदा की बारगाह में है, हमारे पास नहीं है। उन्होंने कहा है कि जाते वक्त भी जो है वो थोड़ा सब्र का मुजाहरा किया करें, क्योंकि अच्छी खासी तादाद गाड़ियों की भी होती है, तो अगर आप सब्र करेंगे तो उनको आसानी होगी। इन सबको आपकी खिदमत में उनके साथ कोऑपरेट करें, क्योंकि वो ज़ाहिर है आपकी खिदमत के लिए। सलावत भेजते मोहम्मद वाले, अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद वा। खूब इसी को हमने कैफियत को हर जगह रखना है, घर में, गली में, मोहल्ले में, दूसरे मजाहिब के साथ, दूसरे फिरकों के साथ, दूसरे अकलियत, तो सबके साथ। जब आप एक मोड पे आ जाएंगे तो फिर आपका जो गैजेट है, आपका जो सिस्टम है, वो उस विलायत के निज़ाम से कनेक्ट होगा जो अपनी रेस को दुनिया में भेज रहा है। जो अपर होगा वो उससे कनेक्ट होता जा रहा है, कनेक्ट होता जा रहा है, और ये एक नेटवर्क पूरी दुनिया में डिज़ाइन हो रहा है। इस नेटवर्क में कोई रंग और नस्ल नहीं है, कोई मुल्क नहीं, कोई ज़बान नहीं, सिर्फ अस्हाबे इमाम ज़मान है बस। जो जहां है, जो जितना तैयार होगा वो उठता चला जाएगा। आलम दीन बयान करते हैं, बाज ने नजफ के हौजे को बोला, बाज ने भारत तबरेज के मदरसे का जिक्र किया। कहते हैं कि वहां पर एक शख्स था जो मदरसे में काम करता था, तालिब इल्मों की मदद करता था, चाय पिलाना, सफाई करना, जो काम होते थे। एक तालिब इल्म कहता है कि मैं रात को उठा और मैंने देखा कि उसके कमरे में, वो जो काम करता था, उसके कमरे में मुझे रोशनी नज़र आ रही है, एक नूर सा, लेकिन मुझे नज़र नहीं आया कि कौन है, और ये किसी से गुफ्तगू कर रहा है, लेकिन दूसरा शख्स की मुझे आवाज़ नहीं आई। थोड़ी देर मैंने देखा कि ये सब ख़त्म हुआ, तो सुबह मैंने उससे पूछा कि तुम्हारे कमरे में कौन था कि जो मुझे नज़र नहीं आ रहा था लेकिन तुम किसी से गुफ्तगू कर रहे थे। उसने बहुत कोशिश की कि मैं ना बताऊं, टाले। उसने कहा अगर नहीं बताया तो मैं शोर मचाऊंगा और सारे तालिब इल्म आ जाएंगे। तो उसने कहा अच्छा, मैं फिर एक शर्त बता रहा हूं कि जब तक मैं हूं तुम किसी से जिक्र नहीं करोगे। कहा वक्त का इमाम आए थे मेरे कमरे में, अल्लाहु सल्ले अला मुहम्मद वाले मुहम्मद। कहा इमाम तशरीफ लाए थे। कहा मैं इमाम से गुफ्तगू कर रहा था। कहा क्या? कहा इमाम ने कहा है कि बस अब कुछ दिन तुम हो, बस उसके बाद तुम हमारे साथ चलो। कहा मैंने, अच्छा ये कहते हैं मैं उस दिन के बाद उनसे, मेरा वही चेंज हो गया बिहेवियर एक शख्स इमाम के, लेकिन मैं खामोश रहा, मैं बड़ा अपने आप कंट्रोल, और उसने मुझे बताया था बस एक आध दिन की बात है,
और यही देखा मैंने, देखा कि वो जुम्मे का दिन आया, सुबह उसने गुस्ल किया, लिबास पहना और मैंने देखा कि वो गायब हो गया। अब मैंने मदरसे में शोर मचाया, मैंने कहा कि वो नहीं है। बोला वो नहीं, कहीं चला गया होगा कहीं। कहा नहीं, चला नहीं गया। इमाम ने उसका इंतखाब कर लिया, उसे अपने पास बुला लिया। खुब रिवायात हमें कहती हैं किताबों की मुस्तनद, हमारी जो किताबें उसके अंदर है कि रिजालुल गैब इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु ताला फरजहु शरीफ, अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद, इमाम के साथ कुछ ऐसे मर्द हैं जिन्हें रिजालुल गैब कहते हैं, यानी वो हमारे से गायब हैं लेकिन हैं हम में से, और वो इमाम के साथ रहते हैं, यानी इमाम की ड्यूटियां, इमाम उनके ज़रिए से काम। बाज़ औक़ात इंसान ज़िंदगी में फंसता है, कई मुश्किल में तवस्सुल करता है, तो कोई शख्स आपको कभी मुश्किल से बाहर निकाल देता है, आपको पता भी नहीं चलता। वो शख्स होता है जो इमाम के अतराफ में रहते हैं। कुछ किताबों में 300 की तादाद है, कुछ में 360 की तादाद है। बहरहाल ये एक गिरोह इमाम के साथ है, रहता है, और जब भी उसका इंतकाल होता है तो फिर किसी और का इंतखाब होता है कि, लेकिन जिसने अपने आप को इस काबिल किया होता है उसको इमाम बुला लेते हैं। खूब खुशकिस्मत लोग हैं बहरहाल ऐसे लोग जो इमाम के लिए काम कर रहे होते हैं। अब हमें भी अज़ीज़ाने मोहतरम अपने आप को बुलंद करना है। अब इमाम की मर्ज़ी हमसे कुछ भी काम लें, लेकिन काबिलियत तो अपने अंदर ईजाद करनी है, क्योंकि हम जिस मारके की तरफ बढ़ रहे हैं, जिस तसादुम की तरफ, ये बहुत बड़ा हादसा होने वाला है, ये बहुत बड़ा हादसा है करबला के बाद, ये सबसे बड़ा हादसा है जो बशरियत का होने वाला है। ये जो तसादुम होगा दो ताकतों का, हक और बातिल का, ये बशरियत का आखिरी तसादुम है, बस ये आखिरी है, ये आखिरी लड़ाई है हक और बातिल की, और इसमें बहुत मजबूत शख्स चाहिए। मैं पहले भी वहां अभी खुरासान में बयान किया कि अल्लाह की राह में मर जाना यकीनन कमाल है, यकीनन कमाल, लेकिन अल्लाह की राह में मारना उससे बड़ा कमाल है। हर कोई नहीं कर सकता, हर कोई नहीं कर सकता, और वो रिवायत कहती है वो जो मुंतजर है और फिर इमाम की रकाब में लड़ेगा दुश्मन से, उसका दर्जा बहुत बुलंद है। इसीलिए रसूल खुदा ने फरमाया कि जो हमारे आखिरी के रकाब में शहीद होगा गोया बिल्कुल वो जैसे रसूल के खेमे में है, उसका दर्जा बहुत बुलंद है। इसलिए आप देखें रिवायत इतनी स्ट्रांग है हर इमाम से कि आने वाला कौन है, कैसा है, सिफात उसकी क्या है। वो बहरहाल ये माशाल्लाह आप सुनते रहते हैं, किताबों में पढ़ते रहते हैं। एक और किताब आइमा अथार की किताब है, ये आपको एक और पिछला होमवर्क इंशाल्लाह आप लोगों ने किया होगा जो मैंने आप लोगों को दिया। ये एक और किताब है जो आइमा की ज़िंदगी के ऊपर है, आइमा अथार पर किताब है, उनकी सियासी और इखलाकी जो उनकी ज़िंदगी है। रसूल जाफरियान, राइटर का नाम है रसूल जाफरियान। किताब ख़रीदनी नहीं पड़ेगी, मुझे पता है कि ख़रीदता कोई नहीं है, इसलिए ज़ियारत.net पे जाएं, फ्री में डाउनलोड है, फ्री में पढ़िए। किताब आइमा की ज़िंदगी पर है रसूल जाफरियान की, खूब पढ़ें, मारिफत हासिल करें। जो कौम किताबों से मोहब्बत रखती है वही कौम तरक्की करती है, याद रखिएगा। आज हमारे हाथों में ये खिलौने तो पकड़ा दिए, ठीक है आप इसमें भी तो पढ़ सकते हैं, अब ये आपके अपने ऊपर है, लेकिन पढ़ें तो सही, ये पढ़ें। किताब इंसान के अंदर जो है वो नॉलेज इजाफा करती है, क्रिएट करती है, सिखाती है, सोचना सिखाती है। फिक्शन तखय्युलात बहुत ज़रूरी हैं। अगर आपके अंदर तखय्युल की ताकत नहीं है आप कोई चीज़ डिज़ाइन नहीं कर सकते इमाम ज़माना के लिए। अब हमें क्या समझते हैं, वक्त बहुत तेज़ी से जो अपनी आखिरी सरहदों को पार कर रहा है। अज़ीज़ान-ए-मोहतरम दिल तो चाहता है बोलते रहो,
लेकिन क्या करें, आपके बाद एक और मजलिस में भी जाना है, वहाँ पे भी ये भरल कहना है। भरल में इशारतन किनायतन गुजरता हुआ, इमाम के लिए ये जो सबमिशन है ना, ये सिर्फ बातों का नहीं है। ये सबमिशन सिर्फ वैसे नहीं है कि बस हम क्या करें, अच्छा बहुत कुछ करें तो क्या करें, फेसबुक का पेज बना लें, यूट्यूब का चैनल बना लें, नहीं, ये कोई बहुत बड़ा काम नहीं है। क्योंकि आप कुछ भी बना लें वो कभी भी बंद कर देगा। अभी हमें तो उसने आपके यहाँ से लाइव बंद कर दिया, उसने एक बहुत बड़ा फेसबुक उड़ा दी उसने, पता नहीं मौलाना क्या क्या बोल रहे हैं, फेसबुक घबरा गया, वो बंद कर दिया। वो 18 लाइव जा रहा था, 18 मजलिस लाइव उनका, तो वो जो शहीद हो गया डिजिटल, हमारी मोहब्बत में नहीं, इमाम की मोहब्बत में। यार तो आप क्या करें, वो कैसे आप सोचेंगे, कैसे कौन आपको सोच देगा कि आपने क्या करना है। अब आप जो भी बनाते रहे तो बंद करता रहेगा। अब कहाँ करें, कहाँ जाएं, किस क्लाउड में डाटा डालें, सारे क्लाउड ही उन्हीं के हैं। तो भाई अपना क्लाउड बनाओ ना, अपना इंटरनेट बनाओ, अपनी सैटेलाइट बनाओ, उसके मैदान में खेलोगे वो तो खेलने नहीं देगा आपको। अपना मैदान क्रिएट करो, करें, आप जवान हैं सारे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने करबला पहुंचकर करबला खरीदी है, क्यों, ये मेरा मैदान है, आओ मेरे मैदान में। अब मेरे मैदान में आओगे तो फिर मैं अपने तरीके से हराऊंगा तुम्हें। वो हराया इमाम ने, समझे इमाम नहीं, यही तो वजह है। तारीख से गुजर जाओ, गुजरना नहीं है जाने में, तुम हर जगह रोक के सोचिए क्या क्या हुआ, कैसे हुआ, क्यों हुआ, बनाए सोर्स कोडिंग है। कितने जो है वो पाइथन और पता नहीं कितने आप लोग बैठे हुए जो सब चार ही जानते हैं, एप्लीकेशन डिजाइन करें, सर्वर अपने खड़े करें, सेटेलाइट बनाए, मुल्क को भी फायदा दें। 14 अगस्त है, 14 के सदके में वैसे भी 5 मुहर्रम है, 5 की वजह से 14 मिले आपको सदर। यार वो दे कौम मुल्को मुल्लत को दे, सिर्फ इश्काल करना तनकीद करने से थोड़ी काम होगा। काम करें, दे बनाए। जब कुछ बनाएंगे, देखिए दुश्मन क्यों नहीं बात करता, दुश्मन किसी काबिल क्यों नहीं समझता, उसको बता तो उसका हाथ कितना बुलंद है। दुश्मन कहता है हो ये बोलते रहते हैं, क्या करेंगे, इंस्टाग्राम हमारा यूज करते हैं, ट्विटर हमारा यूज करते हैं, फेसबुक हमारी यूज करते हैं, यूट्यूब हमारी यूज करते हैं, बातें सुनो इनकी। वो हंसता है, बैठ के हंसता है वो, इन्होंने अपना क्या बनाया आज तक, क्यों चाइना ताकतवर है इकोनॉमिकली, कोई भी चीज वहां नहीं चलती, अपना सब कुछ है, लड़े आप उनसे। दुनिया को हरा दिया उसने, हवावी के नेटवर्क ने, स्विचेस ने, 5G के जरिए से फेल कर दिया दुनिया को, लड़े आप। क्यों, उसे पता है कि किस मैदान में जंग लड़नी है, जंग क्या है, और हम यहां पे बस हम एक दूसरे से लड़ रहे हैं, बस एक ट्रस्ट दूसरी ट्रस्ट से, एक अंजुमन दूसरी अंजुमन से, एक मौलाना दूसरे मौलाना से, एक जाकिर दूसरे जाकिर से, ओ भाई यही हो रहा है। और वो गैबत के पर्दे में बैठा हुआ वो ये देख रहा है ये कौम कर क्या रही है। इसको इतना इल्म दिया, ये बाबे इल्म के मानने वाले, ये फजाओं को तस्खीर कर सकते हैं, हवाएं इनके कंट्रोल में आ सकती हैं, ये पानी के तहों तक पहुंच सकते हैं, इन्हें आलम मलकूत हमने खोल के दिया है, और ये कर क्या रहे, ये कहां है, ये कसूर किसका है, हमारा। बस जाने समझे इमाम को, बनाए सब कुछ, जब वो आपको इस काबिल समझता है तभी तो वो कहता है अच्छा बात करो, फिर बात करो। जो अगर आपका हाथ ऊपर हो तो आप बात भी नहीं करते, आप कहते हम बात नहीं करेंगे, हम कोई मुजाकरे नहीं करेंगे, क्यों, हम तुम्हें किसी हिसाब में समझते ही नहीं है। वो यही है, अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व खूब। करबला यही है जाने मोहतरम, आओ आओ कहीं से भी आओ, आओ करबला, हम तुम्हें बताएंगे कि जंग किसे कहते हैं, हम बताएंगे
कि 6 महीने का बच्चा क्या करेगा तुम्हारे साथ, हम तुम्हें बताएंगे। यह है इमाम की स्ट्रैटेजी। 6 माह के बच्चे को करबला ले जाकर वक्त के हाकिम के चेहरे से मुकद्दसियत का नकाब खींच डाला। यह है करबला। हाँ जाने वालों, शबे चढ़ी मुहर्रम है, लोग सवाल करते हैं कि क्या जरूरत थी बच्चों को लेके जाने की, क्या जरूरत थी बूढ़े लोगों को लेके जाने की, क्या जरूरत थी खवातीन को लेके जाने की। नहीं, यहां पूरा सिस्टम डिजाइन है। हर शख्स का अपना एक किरदार है, उसने अदा करना है। और ये बना रहे हैं करबला, ये बना रहे हैं दुश्मन। दुश्मन को इमाम ने समझने ही नहीं दिया कि इमाम ने किया क्या उसके साथ। तड़प रहा है, आज तक तड़प रहा है, तड़प रहा है। वो सोचता होगा कि नहीं बुलाना था मुझे, नहीं आना था मुकाबले में। इमाम ने ऐसा किया 61 हिजरी में। हाँ आजादार ने मात्र औलाद बहुत कीमती होती है इंसान की, और ऐसी औलाद कि जो कम सिन हो, माँ अपने वजूद से जब औलाद देती है ना, तो इंसान देखता है अपनी औलाद को। खुदा बे औलादों को औलाद अता करे, और जिनके बच्चे मरीज हैं उन्हें शिफा अता करे। खूब अजीजान मोहतरम, खूब हम उस मकाम पे तो नहीं पहुंच सकते, ना महसूस कर सकते हैं, लेकिन हम उस तरफ बढ़ तो सकते हैं कि औलाद कहते किसे हैं। खूब यही तो क्वालिटी है। ऐसे खजाने लेकर इमाम चला है। आप सुनते रहते हैं इमाम आ रहे थे करबला की तरफ, क्या देखा इमाम ने? इमाम को थोड़ी सी नींद आ गई। इमाम ने जैसे ही चाहे वो आंख खोली, इमाम फरमाते हैं इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। एक जवान पीछे पीछे चल रहा है, पीछे पीछे कहा, बाबा ये कलमा आपने अपनी जबान पे क्यों जारी किया? कहा, मैंने जो मेरी थोड़ी सी आंख लगी, मैंने देखा एक मुनादी निदा दे रहा है कि इस कारवान के पीछे पीछे मौत चल रही है। कहा, बाबा क्या हम हक पर नहीं हैं? कहा, नहीं बेटा, हम हक पर हैं। तो बाबा क्या फर्क पड़ता है? ये है इमाम को समझने वाला मारफत। सिर्फ बेटा नहीं है, सिर्फ बेटा नहीं है, हजरत अली अकबर का मकाम। उर्फा कहते हैं कि हम बयान नहीं कर सकते कि क्या मकाम था। कहते हैं, बाबा क्या फर्क पड़ता है मौत हम पे आ पड़े या हम मौत पे जा पड़े, क्या फर्क पड़ता है? ऐसे वो अब ये कौन है? ये सिप्ते पैगंबर, ये शबीहे पैगंबर। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जब मुझे, हमें सबको नाना की याद आती थी ना, तो हम अली अकबर के चेहरे को देखते थे। इतना शबीहे पैगंबर है। और जब हम चाहते थे कि अपने नाना की आवाज सुने, तो हम अली अकबर की आवाज सुनते थे। खूब ये कम मकाम नहीं है कि जो अपनी रफ्तार में, अपनी किरदार में, अपने इखलाक में शबीह पैगंबर हो। क्यों क्यों ऐसी शख्सियत चाहिए करबला में? ताकि इन भूले हुओं को
वो रोज़े आशूरा अपना नकाब हटा के दिखाए कि तुम किसके मुकाबले में आए हो, किसके मुकाबले में। और यही एक मकाम पे हुआ ना कि जब उन्होंने हजरत अली अकबर को देखा तो कहा ये क्या, ये तो रसूल के मुकाबले में हम आए हैं, ये हुज्जत पूरी कर रहे हैं। हाँ आज़ादारने मोहतरम, जवान बेटा आसान नहीं है। करबला का आलम दीन जिक्र करते हैं कि एक शख्स इमाम हुसैन की हरम में आकर गिड़गिड़ा कर दुआएं करता था कि मौला मुझे एक बेटा मिल जाए, परवरदिगार मुझे इमाम के सदके में बेटा दे, और फिर वो जवान हो और फिर वो जवानी में मर जाए। अब वो आलम दीन कहते हैं मैं बाजार में देखता था उसकी दुकान है, मैं सोचता ये कैसी दुआ करता है, ये कैसी दुआ है कि जवान हो बेटा मिले, जवान हो मर जाए। कहा मैं देखता रहा, कहते बच्चा हुआ, खुशी हुई, बच्चा बड़ा हो गया, जवान हो गया, और मैं देखता। एक दिन मुझे आवाज़ आई कि वो मर गया है, मर गया है। मैं दौड़ता हुआ पहुंचा, मैंने देखा, क्या देखा कि वो शख्स जो है वो गिरा हुआ अपने जवान बेटे के लाशे पर, और कह रहा है कि मैं यही देखना चाहता था कि जब जवान कर्बला में गिरा तो इमाम हुसैन कैसे उठे होंगे, मुझसे तो उठा नहीं जा रहा। हाँ अल्लाह, हाँ आज़ादारन, वो भी आसान नहीं है, आसान। छठे इमाम कहते हैं कि बेहतरीन लज्जत में सबसे बेहतरीन लज्जत यह है कि इंसान के सामने उसका जवान बेटा बड़ा हो और कामयाब हो जाए। यह बेहतरीन लज्जत है एक शख्स के लिए कि उसका बेटा उसके सामने जवानी में कामयाब हो जाए। बाप बहुत खुश होता है, यकीनन जो जवान बैठे होंगे उनके वालिदैन खुश होते हैं, मेरे वालिद बहुत खुश होते हैं, देखते हैं कि जवानी में बेटा कहां किन रास्तों को तय करता हुआ कहां पहुंचा हुआ, बाप बहुत खुश। बाप के लिए इससे बड़ी लज्जत ही कोई नहीं है। फिर इमाम फरमाते हैं कि बाप के लिए सबसे सख्त शदीद मुश्किल मुसीबत यह है कि उसका बेटा जवान हो कामयाब हो और उसके सामने मर जाए। अली अकबर, अली अकबर, आसान नहीं। हाँ साधारण, किस तरह जवान किया अली अकबर को, किस तरह अली अकबर मदीने की गलियों में जवान हुए, अपनी फूफी के पास बढ़ते चले जा रहे। कितनी मोहब्बत है अहले हरम को अली अकबर से, कितनी मोहब्बत। मकातिल कहते हैं कि जब भी अहले हरम को कोई बात पहुंचानी होती थी ना तो इमाम अली अकबर को भेजते थे। क्यों? क्योंकि अली अकबर की बात का पास और लाज रखी जाती थी। हाय, मेरा सलाम हो उस वक्त कि जब हजरत अली अकबर आखिरी दफा खेमों में गए होंगे। कौन बयान करे जनाबे अली अकबर का विदा, कौन बयान कर सकता है, कौन बयान कर सकता है अज़ीज़ाने मोहतरम। किसके अंदर ये ताकत है कि वो बयान करे कि अली अकबर बैठे होंगे और सब उनके गिर्द बैठे होंगे। अल्लामा ज़ीशान हैदर जवादी आला खुदा उनके दर्जात को बुलंद करे बयान करते थे, मैंने सुना, कहते थे कि रावी कहता है कि मैंने देखा कि जब अली अकबर खेमे से निकलना चाह रहे हैं तो खेमे का पर्दा हटता है, फिर बंद हो जाता है, फिर हटता है, फिर बंद हो जाता है। कहा क्या देखा? कहा मैंने देखा एक छोटी बच्ची है। अल्लाह सैयदा आपको अजर दे। अकबर की माँ आपके हक में दुआएं करें, हक है।
इस जवान पे रोने का बहुत हक है। आजादारण मोहतरम बनी हाशिम का जवान है, एक बच्ची अपने भाई को पकड़ रही है। अल्लाह, यही कहती होगी, भाई कहाँ जा रहे हो? उसे क्या पता भाई जो जाएगा वापस नहीं आएगा। भाई बहन भाइयों की भी तो मोहब्बत होती है ना, बहन भाइयों का आपस में बड़ी मोहब्बत होती है। भाई बड़ा हो तो छोटी बहन तो बहुत मोहब्बत करती है, लाड भाई उठाता है छोटी बहन के। हाय अली अकबर, किस तरह इमाम ने तैयार किया, कैसी पूरी कमाई अपनी भेज रहा है। बस आजादारण मोहतरम, बस मैं क्या करूं, मैं कितना पढ़ूं, ना पढ़ सकते हैं ना सुन सकते हैं। लेकिन अली अकबर गए, हजरत अब्बास के शागिर्द हैं, मौलाए कायनात का पोता है, बनी हाशिम का जवान है। क्या जंग की होगी अली अकबर ने, जंग की, वाकयन जंग की अली अकबर ने। हक जो अदा करना था जंग का, करते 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 दरमियान में अली अकबर वापस आए। बस मैं बहुत तेजी से मनाजिल को तय कर रहा हूँ। शबीए ताबूत अली अकबर बुलंद होना है अजादार। वो ताबूत है जिसे बाप ने नहीं उठाया, बाप ने नहीं उठाया। अल्लाहु अकबर, अल्लाह। आए अली अकबर, आए अली अकबर, क्या कहा? कहा बाबा प्यास की शिद्दत और लिबास की गर्मी, जरा पहनी हुई है ना लिबास की, लोहे की गर्मी, प्यास की शिद्दत बाबा मारे देती है। अगर थोड़ा पानी मिल जाता ना तो मैं बताता जंग किसे कहते हैं। अल्लाह, आपने सुन लिया, मगर हजरत अली अकबर को नहीं पता भाई कितना सख्त है एक बाप के लिए कि उसकी औलाद कोई तकाजा करे। ये बाप के लिए सख्त है कि नहीं है, को बेटा कुछ मांगे और बाप के पास नहीं हो। मगर हजरत अली अकबर नहीं जानते थे कि पानी तो है ही नहीं बाबा के पास, फिर क्यों आए? नहीं, उल्मा बयान करते हैं कि बात पानी की नहीं थी, बाप बेटे की मोहब्बत की थी। मोहब्बत ऐसी थी जो जुदा होने नहीं दे रही थी। उसी जंग के दरमियान से अली अकबर पलटे, इतनी सख्त है, यहां मौला ने क्या कहा? मौला का अली अकबर, अब आपने सुना है मुख्तलिफ रिवायात है, इमाम ने अपनी जबान को अली अकबर की जबान में डाला, अली अकबर ने चीख मारी, बाबा मेरी जबान तो आपसे भी ज्यादा खुश्क है, क्यों क्यों? तो कौन जानता है ये, किसे पता? लोग कहते हैं ना कि पानी 3 दिन से बंद था, इतने दिन से बंद था, ऐसा था वैसा था, ये तो हम सुनते हैं, लेकिन ये किसे पता? सैयदा का लाल खुद कितने दिन का प्यासा था। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। मौला ने क्या कहा? मौला ने कहा अली अकबर अब वापस नहीं आना, यानी अब चले जाओ अली अकबर। क्या कहा? मगर हां अली अकबर, मुड़ मुड़ के मुड़ मुड़ के जरा देखते जाना अली अकबर, लुट गई कमाई जहरा की करबला में। अली
अकबर, गए अली अकबर सिप्ते जाफर कलाम में पढ़ा करते थे, गए अली अकबर को देखे लगे तलवारें लगी, अली अकबर ने अपने आप को सवारी के दोष में डाल दिया। मक्तल क्या कहता है, मक्तल कहता है कि तलवारों ने अली अकबर को इरबन इरबा कर दिया, टुकड़े टुकड़े, न जाने किस जगह पर अली अकबर जमीन पर आए, न जाने सीने पे वो पर्ची किस तरह लगी होगी, कहां से लगा वो नेजा। अली अकबर गिरे, अली अकबर ने बाबा से मदद नहीं मांगी, सिर्फ यही कहा बाबा मेरा सलाम हो। अब नहीं पता जहरा का लाल खेमों से किस तरह अली अकबर के बदन पर पहुंचा, न जाने कैसे सबर किया होगा, न जाने कैसे उस नेजे को जुदा किया, अपनी रुखसार को अली अकबर के रुखसार पर लगा। अकबर के रुखसार लब हिल रहे हैं, क्या कह रहे हैं, बाबा जद रसूले खुदा कौसर ला रहे हैं और फरमाते हैं हुसैन से कहो जल्दी करे।